But it's a tremendous honor to really welcome Maulana Shariah Raza Abdi Saab. He's very well known to you. He's, mashallah, one of the most learned scholars. But one of the most important attribute of his personality is that he is the defender of rights of Masumeen like no one else. Whereas other Zakareen are busy really pushing their own agenda, he is pushing the agenda of Ahlul Bayt alayhi salam. He's defending not only the rights of our Masumeens, but also defending the rights of Mumineen as well, and raising his voice against the unjust murder of our Shia community and the Shia people. Without further ado, I would like to invite Maulana, and please recite a loud salawat. والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوات التماع سورة فاتحہ کی تمام مومن و مومنات کے لیے تمام علماء کرام مراجع اعظم تمام شہداء ملت کے لیے ہم سب کے آبا اجداد اور عائزہ اور رشتہ داروں کے لیے اور جن مومنین نے اس مرکز کو بنانے میں خدمات دی خصوصا ان کے لیے اور گیارہ ہی رجب ہمارے والد کی وفات کی تاریخ ہے لہذا سید عاشق علی عبدی ابن سید علی ناصر عبدی کو بھی یاد فرمائیں رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اللهم صل عید کا دن ہے جشن کا دن ہے خوشی کا دن ہے تو گھڑی دیکھی تو مجھے ہنسی آ رہی تھی وہ یہی آ رہی تھی کہ کتنی گفتگو کی جائے کتنا حائل ہوا جائے اور کتنا آپ لوگ برداشت کریں گے اب حسن زن تو یہی ہے کہ مولا علی کے فضائل اب زیادہ سے زیادہ سنیں گے تو ڈیڑھ گھنٹہ اور صبر کر لیتے ہیں صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد ڈیڑھ گھنٹہ کہہ کے جب نیچے آئیں گے تو آپ کو سکون ملے گا انشاءاللہ تو کوشش کریں گے کہ زیادہ سکون کا سبب ہو صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد سب سے پہلے امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اور پھر تمام مومن و مومنات کی خدمت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلے خلیفہ اور امت مسلمہ کے پہلے امام صدیق اکبر فاروق ہذا الامہ بہی یفرق بین الحق والباطل یاسوب الدین امیر المؤمنین فاتح خیبر و بدر و حنین اسد اللہ غالب علی کل غالب علی ابن ابی طالب کی ولادت پر مبارکباد پیش کرتے ہیں دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو اور زیادہ اپنی اپنے رسول اپنی حجتوں خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے سب سے پہلے کچھ گفتگو کریں مسلمان سے
कि उमन दुश्मन भी और अब चंद दुश्मनों से फवायद हासिल करने के लिए और इंटरनेट पे कुछ कमाने के लिए अपने कुछ लोग, अपने तो नहीं खैर, कुछ लोग जो बजाहिर रहे हैं, अपना नहीं ऐसा कभी करता, वो लोग लोगों को गुमराह कर रहे हैं। तो यहां पर हम बताएं कि अशआर हो, अशआर की तो कोई हैसियत नहीं है, किसके मुकाबले में जो अब जो मौजू आएगा, या रिवायात हो, या फिर क्या हो इससे बढ़कर, या आयात हो, उनमें हकीकत भी होती है, मजाज भी होता है, और फिर तशबीह होती है, इस्तआरा होता है, किनाया होता है, हत्ता आयात में। इससे पहले गुफ्तगू आगे बढ़ाएं, माजरत है शेख, मिसाल के तौर पे जब कहा जाता है यदुल्लाह फौका ऐदीहिम, तो क्या मुराद है इसकी, अल्लाह का हाथ। अब वो लोग जो अहले बैत से दूर थे, उन्होंने अल्लाह सुभानहु व तआला को जिस्म बना दिया, लेकिन अल्लाह सुभानहु व तआला के हाथ से मुराद कुरान मजीद में है खुदावंद तबारक व तआला की कुदरत। यदुल्लाह फौका ऐदीहिम यानी खुदावंद तबारक व तआला की कुव्वत जो है सबसे ऊपर है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम। यदुल्लाह फौका ऐदीहिम की मिसाल दी जा सकती है, मिसाल के तौर पर उर्दू में अगर दी जाए, क्योंकि वहां मुहावरा है, तो कहा जाएगा कानून के हाथ बहुत लंबे हैं। तो कोई सोचे कि कानून के हाथ बहुत लंबे हैं, इसका मतलब है टांग उससे ज्यादा लंबी होगी, जाहिर है हाथ से लंबी टांग होती है, और हाथ से ज्यादा लंबा उसका जिस्म होगा, हाथ से ज्यादा मोटा फिर कानून होगा खुद, तो इसका मतलब है कानून जो है जिस्म है। अब जब कोई खबर पड़ेगा कि जी फलाने इलाके से मुजरिम भागा और उसको फलाने मुल्क में, मिसाल के तौर पर इंटरपोल ने गिरफ्तार कर लिया क्योंकि कानून के हाथ बहुत लंबे थे, अब यहां पर जो जाहिल किस्म के अफराद हैं, इस किस्म के खुसूसन, वो फौरन कहेंगे मिसाल के तौर पर यहां से लेके अमेरिका मसलन 7,500 माइल, तो 7,500 माइल का अगर हाथ है तो कुल मिला के जिस्म कितना हो जाएगा, कितना कर लीजिए 21,000-23,000 माइल का जो है वो वजूद है किसका, कानून का। अब जब यदुल्लाह और लिसानुल्लाह और जंबुल्लाह समझ में ना आए, अलबत्ता किसी के समझ में नहीं आ रही, उसका हक बेचारे का, अब हर चीज तो हर किसी को समझ में नहीं आ सकती, तो उससे कहा जाएगा पहले कुरान मजीद में रूहुल्ला को सॉल्व कर लो, जब रूहुल्ला सॉल्व हो जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएंगी चीजें। वहां क्या मुराद है रूहुल्ला से, यानी रूहुल्ला से मुराद ये है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला का वजूद जो है वो हजरत ईसा पे दारो मदार है, क्योंकि जिस्म का दारो मदार रूह पे होता है। अब अगर रूहुल्लाह हजरत ईसा को कहा जाएगा, इसका मतलब है अल्लाह सुभानहू व तआला जिस्म माज़ल्ला। अच्छा, इंसान की हयात का दारो मदार जिस्म पे होता है कि रूह पे होता है, तो यहां पे कहा जाएगा फ़ज़ाइल अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम जब हजम नहीं होते तो इस किस्म की तावीलात करके दुश्मनों को सपोर्ट करके, अब अगर ये नतीजा है अपनी खबासत का तो इंसान कंट्रोल करे, अगर ये नतीजा है बुजुर्गों की खबासत का तो भी याद रखेंगे, ऐसा नहीं है कि अल्लाह ने मजबूर बनाया, पलट के इंसान आ सकता है, और अगर ये नतीजा है जहालत का तो फिर इंसान बैठ के सबसे पहले सॉल्व करे रूहुल्लाह के मौजू को, बाकी सारे मौजू डिस्कस हो, खुद बहुत सॉल्व हो जाए। अब ये जहन में रहे कि
जब भी फजाइल बयान होते हैं तो उनमें जो सबसे अहम चीज बयान होती है, मिसाल के तौर पर आज भी अगर फजाइल बयान हो मौला अमीरुल मोमिनीन की विलादत बा सआदत के, तो इस विलादत से पहले जो फजीलत बयान होती है वो क्या है कि जिसकी जानिब डॉक्टर साहब ने भी तवज्जो दिलाई, क्योंकि ये जो विलादत है ये दुनिया की है, लेकिन जो असल मौजू है क्या है, अव्वल मा खलकल्लाह नूरी। अब जब हम इस बात के कायल हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को किसने खल्क किया, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने, फिर इसका मतलब है हम कोई भी अल्लाह सुबहानहु व तआला के मुकाबले में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते। अब अगर वो फजाइल सॉल्व ना हो रहे हों, वो किनाए और इस्तेआरे या मुहावरे समझ में ना आ रहे हों, तो फिर रूहुल्लाह की जानिब जाया जाए, या यादुल्लाह फौका एदी है, या कानून के हाथ लंबे हैं, या फलाने की नाक बहुत लंबी है। इसके क्या माना होते हैं, नाक लंबी होती है लोगों की, फलाने की जबान उसके कांधों पे, इसके क्या माना है, फलाने की आंखें उसके माथे पे, इसके क्या माना है। हर जबान में ये चीजें। अब अफसोस की बात यह है कि आयात को हर आदमी नहीं समझ सकता, रिवायात को भी हर आदमी नहीं समझ सकता, अशआर में जो इस्तेआरे और मुहावरे और ये सारे किनाए हैं इनको भी जाहिर है कि हर आदमी नहीं समझ सकता। तो चाहे फहम आयत हो, चाहे फहम रिवायत हो, चाहे फहम अशआर हो, उसके लिए इंसान को अपना मेंटल लेवल बढ़ाना पड़ता है। अब जो इसका जवाब है मेन, कि जब हमने मान लिया कि अल्लाह सुबहाना हुआ ताला ने इनको खल्क फरमाया है, अल्लाह सुबहाना हुआ ताला ने इनको वजूद बख्शा है, कि ऐसा जमाना था कि नहीं थे, और जो कुछ इनके पास है वो अल्लाह ने दिया है, फिर हम इस बात के कायल हैं, अना वालियुन मिन नूरिन वाहिद, अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, फिर नूर मौला अमीरुल मोमिनीन, बाद में बाकी आइमा मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का नूर, फिर हम कहते हैं इन्नहुम मिन्नी व अना मिन्हुम, लेकिन खुद मौला अमीरुल मोमिनीन क्या फरमाते हैं अशरफुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के लिए, अना अब्दु मिन अबीद मोहम्मद, मैं मोहम्मद के गुलामों में से गुलाम हूं। तो जितने फजाइल हम मौला अमीरुल मोमिनीन का बयान करते हैं, दर हकीकत वो ऑटोमेटिकली अशरफुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते ही हैं, क्योंकि नूर मौला अमीरुल मोमिनीन नूर अशरफुल अंबिया से। इस मौजू को हमने इस वजह से बयान किया ताकि सुनने वाले जब भी किसी चीज का एनालाइज करें तो काफी दिक्कत से करें। किसी की फोटो अगर बनाने जाएं और किसी ने उससे सुना हो कि उनकी नाक बहुत लंबी है या जबान बड़ी लंबी है, तो जाहिल किस्म का आर्टिस्ट अगर बनाएगा तो क्या बनाएगा। तो बस समझ लें, अशार को भी जाहिल आदमी नहीं समझ सकता। सलवात पढ़ने पर मोहम्मद वाले मोहम्मद, जिस माशरे में अशरफुल अंबिया मबूस हुए, अगर आप देखें कि वो उलूम और फुनून से बहुत दूर था, बाज़ दफा लोगों को इसमें ज़रा शौक लगता है, लेकिन खुदावंद तबारक व तआला ने अपने आखिरी नबी और सबसे बुलंद मकाम नबी को दुनिया की सबसे पस्त कौम में मबूस फरमाया। अब मुमकिन है कोई कहे जी वहां तो खाने काबा था, खाने काबा की नहीं कौम की बात हो रही, उनको सिर्फ लड़ना आता था, फखर करना आता था और अशार कहने आते थे। अलबत्ता अरबों के अशार भी जो है, मुतमईन हो जाएं कि आज कोई भी दुनिया में इतने गंदे अशार नहीं कहता जितने अरब कहते थे, ये भी याद रख लें, ये चीज जहन में रखें, बड़े गंदे अशार थे। अब आप आ जाएं कि उनके यहां क्या इजिप्ट वाला आर्ट था, खुद हिजाज की सरजमीन में ना, निवाफन नहीं था। इंडिया वाला आर्ट था, आर्ट
इंडिया में जो आर्ट है पत्थर के ऊपर, इत्तेफाक से खुद मुझे बहुत अच्छा लगता है और बाज़ दफा मैं बैठ के खुसूसन सर्च करके मुख्तलिफ टेम्पल्स वगैरह को अब देखें कि टेम्पल को देखा जाए टेम्पल की नियत से ना, हम उसको देखते हैं पत्थर के आर्ट की नियत उससे, और वाकन वो मुनफरिद है खुसूसन अलोरा अजंता के जो है। आपको ताज्जुब होगा बाज जो है वो नीचे से बनना शुरू नहीं हुए। अब आप कहेंगे नीचे से नहीं बने तो ऊपर से ऐसे ईंट रुकाई गई है ना, यानी उन्होंने पहले अंदाजा लगाया है कि ये पूरा पहाड़ जो है ना ये एक पीस का है, मसलन 1,500-2,000 साल पहले। फिर वहां से ऊपर से कटिंग शुरू की है, ये आप जाके देखें, यानी वाकई शाहकार है। आज दुनिया में कोई ऐसा दूसरा शाहकार नहीं बना सकता इस जदीद दौर में। ऊपर से करना शुरू किया पहाड़ को काटा, सबसे पहले क्या बनेगा, फर्ज करें वो गुंबद बनना शुरू हुआ, फिर वो नीचे आना शुरू हुआ। अब ये सारे पत्थर हटाए जा रहे हैं, फिर ये ऐसे फर्ज करें चकोर हो गया। अब इसके अंदर जो कमरे बने हैं वो इन्हीं को खोद खोद के बनाए गए हैं, कोई सुतून जो है अलग से फिक्स नहीं हुआ, वो एक अलग शाहकार है। ऐसा कोई शाहकार हिजाज में है? अब आप आ जाएं, मुख्तलिफ और चीजें थी जो दुनिया भर में है, वो सब नहीं बयान हो सकती, वो भी नहीं थी। बस वहां पे सिर्फ अशार थे, दुश्मनियां थी, अलबत्ता साथ में तिजारत थी, और वो जो तिजारत थी उसमें एक अहम तरीन बरकत थी किसकी, खाने काबा की। तो खाने काबा के बारे में ये भी बताते चलें कि जब हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल अलैहिम सलाम से निस्बत दी जाती है कि उन्होंने बनाया तो बनाया उन्होंने भी नहीं, इज़यरफ़ुल इब्राहिम अल-क़वाइद, उन्होंने उसकी तशदीद की है, रिनोवेट किया है, तशदीद। अब कोई कहेगा हजरत आदम, ना हजरत आदम ने भी नहीं। हमारे यहाँ रिवायात हैं और उन रिवायात में ये मौजू है कि ये हजरत आदम से पहले भी जो मखलूकात थी उसका भी मरकज था। अब ये जो हमारे किनायों को और मुहावरात को न समझने वाले जहला की तवज्जो दिलाएं कि खाने काबा को दुनिया भर में जब कहा जाता है, खबरों में अगर आपने पाकिस्तान में सुना हो, इस साल इतने लाख फर्जंदान ने तौहीद ने क्या किया और किसका दीदार किया, बैतुल्लाह का। यानी माजल्ला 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 बैतुल्लाह का क्या तर्जुमा किया जाएगा, अल्लाह का घर, यानी माजल्ला अल्लाह उसमें रहता है। बैतुल्लाह का तर्जुमा जो है अल्लाह का घर सही है करना, लेकिन अगर डीपली किया जाए तो कहा जाएगा अल्लाह के लिए, यानी अल्लाह की इबादत के लिए जमीन पे बनाया जाने वाला पहला घर, ना कि अल्लाह का घर, अल्लाह की इबादत के लिए घर। फर्क है जमीन का आसमान है, घर अल्लाह के रहने का नहीं है, अल्लाह की इबादत के लिए। तो जो शियों पे शिर्क की तोहमत लगाएं, जब वो बैतुल्लाह कह रहे हों तो जरा फिर इतना ही लंबा जुमला बोलें तफसील के साथ जो मैं बोल रहा हूं, लेकिन इतना लंबा जुमला तफसील के साथ नहीं बोला जाता हर जगह। अब अगर और हम अशार से और आयात और रिवायात से निकल के कोई कह के जरा जदीद दुनिया में आए, तो आप जानते हैं कि जब सुबह होगी तो उसके लिए क्या कहा जाता है, सन राइज। गलत है, पता है क्या कहना चाहिए आपको, ये कहना चाहिए, मसलन ये नहीं कहना चाहिए कि कैलगरी में सनराइज कितने बजे होगा, आपको कहना चाहिए कैलगरी घूमते हुए सूरज के सामने कितने बजे आना शुरू होगा। असल बात यह कहना चाहिए कैलगरी
जब रोटेशन हो रही होगी तो कितने बज के कितने मिनट पर कितने घंटे कितने मिनट कितने सेकंड पर जो है वो सूरज के सामने आना शुरू करेगा। और जब आप सनसेट के लिए कहना चाहें तो क्या कहना चाहिए, कितने बज के कितने मिनट और कितने सेकंड पर ये सूरज के सामने से हटना शुरू होगा। लेकिन अगर इस फील्ड में सबसे माहिर कौन है इस वक्त एस्ट्रोनॉमी में, सबसे बड़ा इदारा कौन सा है, नासा। नासा वालों से पूछे क्या कहेंगे, कहेंगे सनराइज सनसेट जाहिल है। मैं नहीं कह रहा ये जाहिल जाहिल कहेंगे उनको, तो नासा वाले भी सर पीट लेंगे कि बाबा दुनिया में कुछ किनाए भी होते हैं, मुहावरे भी होते हैं, हर जुमले को तफसील के साथ नहीं कहा जाता। अब अगर इस तरह से पकड़ने आए तो मुतमईन हो जाएं कि दुनिया में कोई बात आप कर ही नहीं सकते कि जिसके नेगेटिव माना ना निकले। आप कहेंगे मैं खाऊंगा, कहा जाएगा शिर्क कर रहा है। नहीं, ये कहना चाहिए मैं अल्लाह सुभानहु व तआला की दी हुई ताकत से बेइज़्निल्लाह उठाऊंगा और खाऊंगा। तो यहां पे कहा जाता है कि ये बात मुसलमात में से है कि अल्लाह सुभानहु व तआला मालिक है, कादिर है, खालिक है, उसी ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसी ने मौला अमीरुल मोमिनीन को खल्क किया है, उसी ने इनको मकाम दिया है, उन्हीं ने उसी ने इनको मर्तबा दिया है, उन्हीं ने उसी ने इनको इल्म दिया है, और हर फजीलत जो है वो उसी की दी हुई है, और सबसे ज्यादा अल्लाह की इबादत करने वाले यही थे। सबसे ज्यादा अपनी पेशानी अल्लाह सुबहाना हुआ ताला की बारगाह में रखने वाले यही थे। सबसे ज्यादा अपनी नाक अल्लाह सुबहाना हुआ ताला की बारगाह में जमीन पे रखने वाले यही थे। जब ये सारी बातें हो गई तो बहुत सारी चीजें खुद ब खुद खुल जाएंगी। सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब अरब की सरजमीन के बारे में जहन में रखें कि वो अनकल्चर्ड जमीन थी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद वहां पर इन्हराफ आ गया था। वजह क्या थी, तवील अरसा गुजरा है कि जिसमें फिर अंबिया नहीं थे वहां। लेकिन एक खानदान ऐसा था कि जो हजरत इब्राहिम की शरीयत पर चल रहा था, लेकिन उन्हीं के दरमियान ऐसे अफराद थे कि जो शजरे के एतबार से हजरत इब्राहिम से वाबस्ता थे, बेशक कुरैश थे, लेकिन रस्म और रसूम और अकीदे उनके खत्म हो चुके थे, खराब हो चुके थे, बर्बाद हो चुके थे। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि हजरत याकूब की नस्ल में इन्हराफ आ चुका था। जब हजरत याकूब की नस्ल में इन्हराफ उधर आ सकता है तो फिर हजरत इब्राहिम की नस्ल जो हजरत इब्राहिम की नस्ल हजरत इस्माइल से चली, यहां भी इन्हराफ आ गया था। जबकि वहां तो बहुत सारे अंबिया थे, यहां अंबिया नहीं थे इतने। अब जब मवाजना किया जाता है अशरफुल अंबिया और मौला अमीरुल मोमिनीन का लोगों से, तो बाज दफा वो लोग कि जिनके दिलों में दुश्मनान अहले बैत की मोहब्बत बैठ गई है, वो फौरन कहते हैं तौहीन हो रही है। अब मिसाल के तौर पर जब कहा जाता है कुछ लोगों ने सालों बुतों की इबादत की, क्योंकि हमने तौहीन कर दी, की थी क्या कहें, हम कहें कि हजरत अशरफुल अंबिया की तरह मुवाहिद थे सारे। सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले बारे में। असल में मुझे जरा बहुत ड्राइनेस होने लगी आजकल। इसी तरीके से इन्हराफ भी थे, शराब चलती थी जोरों पे। अब अगर उनमें कुछ लोग दीन इब्राहिमी पे चलते हुए ऐसे शराब से बिल्कुल दूर थे, लेकिन कुछ लोग भी पक्के शराबी थे, अलबत्ता उनके बारे में किसी को डिस्कस करना हो तो करे, मुमकिन है कि उनकी पूरी वो थेरेपी चल रही हो, तो बाद में भी वो थोड़ा थोड़ा पीते रहते थे मिला के। ये तो मैंने थोड़ा थोड़ा कहा, ऐसा नहीं मुझे नहीं आता। हुआ यह कि हमारी एक दफा मुलाकात हुई, शायद हमने पहले भी बयान किया, उसे कभी अलग बयान करेंगे। सुशियांत, सुशियांत जो है वो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का नाम है पारसियों में,
उस सिलसिले में गुफ्तगू करने गया था मैं, तो वहां पर अलग अलग मौजूदात पर डिस्कस हुए, तो मैंने उनसे कहा कि आपके यहाँ जो है वो शराब के बारे में क्या है, तो इनका खास लहजा होता है, तो उन्होंने कहा जाश्ती पिएगा गलत है, थोड़ा थोड़ा पिए कुछ नहीं है। तो वो भी थोड़ा थोड़ा पानी में मिला के, अब ये उनकी आदत थी। अब बाज दफा लोग कहते हैं कि नहीं इंसानी उनमें था, इंसान से गलती हो गई, हम कहते हैं सर कोई बात नहीं है, सर कोई बात नहीं है, वाकई कोई बात नहीं है, है कोई बात, तो भाग गए, कहते हैं जी इंसानी फितरत है, सर कोई बात नहीं है, भाग गए। हमारा उनका मुकायसा कर लो, हम भी भागने वाले इंसान हैं, हम तो ये कह रहे हैं कि इनका मुकायसा और मुकाबला मौला अमीर अल मोमिनीन से नहीं हो सकता। हम कब कह रहे हैं कि वो इंसान नहीं थे भाई, उनका मुकाबला करना हमसे कर लो, हम बैठे हैं, हम अगर होते तो शायद हम भी थोड़ा थोड़ा होते, हम अगर होते शायद हम भी भाग जाते, हमारा कर लो ना, हम उनके इंसान होने का और उनमें जो फितरी तकाजे थे उनका थोड़ी इनकार कर रहे हैं, हम थोड़ी कह रहे हैं वो गुमराह नहीं हो सकते, हम तो कह रहे हैं वाह बिल्कुल कतन गुमराह हो सकते हैं और हम भी हो सकते हैं। हम तो बात कर रहे हैं कि उनका कोई मवाजना मुकाबला अशरफुल अंबिया के पहले खलीफा सिद्दीक अकबर फारूक हाज़ल उम्मा बेही युफर्रक बैन الحق والباطل यासूफ الدين امير المؤمنين अली इब्न अबी طالب से नहीं थी। हम अपने आप से नहीं करते, आम इंसान से नहीं करते। क्या हम में से किसी ने कहा कि जंगे उहद के दिन हम सब बाकी रहते खाली वही भागे थे, काम में से किसी ने ना, हम नहीं ऐसा चैलेंज करते, मुमकिन हम भाग जाते। हम मुकाबला कर रहे हैं कर्रारे गैरे फरार का फरारियों से, अपने से नहीं कर रहे, मुमकिन हम भी साथ होते, है मुमकिन कि नहीं है, मुमकिन है। फिर अगर हम भी उनके साथ होते और हम भी थोड़ा थोड़ा वाले होते तो उस दिन आपको भी मुझे कहना चाहिए था कि तुम खिलाफत में इनके मुकाबले में नहीं आ सकते, और मुझे कहना चाहिए कि सही बात है। असल मौजू यह है, असल मौजू उनसे मवाजना है, आम इंसानों से नहीं है, हम तो उनको आम ही समझते हैं। अब जाहिर है कि वहां पर शराब भी चल रही थी, और सबसे ज्यादा जिनके यहां से फीकी वो भी मशहूर लोग हैं, लेकिन बाद में यह है कि उन्होंने खुद मारा कि तुमने मेरी मश से क्यों पी। एक साहब को नशा आ गया, तो उसने कहा कि तुम नशा किया है, कहा आपकी मश से पिया, कहने तुमने क्यों पी, अरे हम आदत वाले हैं, हमारी थेरेपी चल रही है, थोड़ी थोड़ी थोड़ा थोड़ा कम करेंगे। अभी और बात है कि 6 महीने में भी थेरेपी हो सकती थी, 25 साल लग गए, 30 साल लग गए, अब होगा भाई, कोई हकीम ने बताया होगा कि नहीं 6 महीने में नहीं हो सकती कंट्रोल। अब इसी तरीके से वहां पर जिंसी इन्हराफ भी थे, अब जाहिर है कि जो जैसे पैदा हो जाए उसके इख्तियार में नहीं है, लिहाजा हम किसी को भी उसके पैदा होने में मुजरिम नहीं समझते, किसी को भी। हम मुकाबला करते हैं तैयब और ताहिर और पाक और पाकीजा सुलबों से होते हुए जो आए, और वो लोग के जो बाज झंडे दारों से दारियों से पैदा हुए, हमने ये नहीं कहा कि इनमें से कोई भी अल्लाह के दीन के लिए अच्छा नहीं हो सकता, चाहते तो कर सकते थे,
موازنہ ہو رہا ہے کس کے درمیان؟ اس طیب و طاہر شجر طیبہ کے درمیان اور شجر ملونہ کے درمیان. اب ان میں سے بعض لوگ ایسے بھی تھے کہ جب ہم نے کچھ دن پہلے ڈسکس کیا تو لوگوں نے کہا ہم توہین کر رہے ہیں نا. مثال کے طور پہ بعض لوگ ایسے تھے کہ ان کا باپ اور ان کی ماں سگے چچا بھتیجے تھے, بھتیجی تھے. اس زمانے جاہلیت بڑی عجیب و غریب حرکتیں تھیں. کچھ ایسے تھے کہ نانا مامو باپ مثلا وہ واقعا اس کے لیے کمپیوٹر بنے گا اس کو سالو کرنے کے لیے. اچھا کچھ ایسے تھے کہ جن کے چار دعوے دار تھے. اب یہ اس زمانے میں تھا ایسا معاشرہ خراب تھا, فسق و فجور عروج پہ تھا, گھروں پہ جھنڈے لگے ہوئے تھے, لوگ برہنہ طواف کرتے تھے. یعنی جس طرح آپ ایک نظریہ تھا کہ جی یہ خالص طواف ہوگا جب برہنہ ہو کے ہوں گے, پوری دنیا کی چیزوں سے ہم جیسے الگ ہو گئے, تالیاں بجاتے سیٹیاں بجاتے تھے. اب اگر مثال کے طور پر کہا جائے کہ رسول اللہ کے اجداد جو ہیں وہ نمازیں پڑھتے تھے, دعائیں پڑھتے تھے, اور فلانے کے جد جو ہیں وہ ننگا طواف کرتے تھے, تو کیا ہم نے توہین کر دی نا؟ تھا ایسا معاشرہ, وہ تھا ایسا معاشرہ. تو اصل جو مقایسہ ہے, اصل جو موازنہ ہے, وہ طیب اور طاہروں سے ہے. یہ بتانے کے لیے کہ خداوند تبارک و تعالی اپنے انبیاء کو پاک اور پاکیزہ سلبوں سے گزارتا ہوا لاتا ہے, اور جن طیب و طاہر سلبوں سے اشرف الانبیاء پہنچے انہی سے نور ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام اور خصوصاً نور مولا امیر المؤمنین اسد اللہ غالب علی کل غالب علی ابن ابی طالب پہنچا. صلوات پڑھنے پر محمد والے محمد. کل ہی ایک ہم نے کلپ جو ہے اپلوڈ کیا ہے کتب اہل سنت میں مولا امیر المومنین کا خانہ کعبہ میں پیدا ہونے سے ریلیٹڈ ایک لیکچر, تو اس کو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. تو اہل سنت میں بھی یہ والا موضوع جو ہے وہ اجماعی موضوع ہے, لیکن اتنی تفصیل کے ساتھ نہیں ہے گو کے بعض نے لکھ لیا. اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے, کیا یہ ضروری ہے کہ ہم ہر چیز اتنی تفصیل سے جب ہی مانیں گے جب اہل سنت میں ہوگی؟ نہ. اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ ہم فرقہ نہیں ہیں. پہلا فرقہ بنا کہ جب اشرف الانبیاء کو ہزیان کی نسبت دے کے لوگ الگ ہوئے. فرقہ ہم نے نہیں بنایا, اور فرقہ بنانے کے لیے اقلیت کی ضرورت نہیں ہوتی. حضرت نوح کی نسل کے اکثر لوگ الگ ہوئے تھے یا قلیل الگ ہوئے تھے؟ اکثر ہوئے تھے. تو فرقہ وہاں سے بنا. تو اب کیا ضروری ہے کہ اہل سنت کی کتابوں ہی سے سب کچھ ثابت کیا جائے؟ نہ, کبھی کبھی سب کچھ ثابت ہو جاتا ہے, کبھی کبھی کچھ کچھ ثابت ہوتا ہے. تو مولا امیر المومنین کی ولادت جو ہے وہ ثابت ہے, حتیٰ حاکم نیشہ پوری نے دعویٰ کیا ہے تواتر کا. یعنی اتنی مشہور چیز تھی کہ کوئی روایت کی بھی ضرورت نہیں ہے, روایتیں روایتیں ہاں وہاں پیدا ہوئی. مثال کے طور پر اشرف الانبیاء بنی ہاشم سے, اس کے لیے خصوصاً کوئی شجرہ چاہیے؟ یعنی آپ جب مانیں گے جب ایک روایت ہو کہ جس میں لفظ آ رہا ہو کہ اشرف الانبیاء بنی ہاشم سے, نہ تواتر کی چیز ہے. صادق اور امین تواتر کی چیز ہے. مولا امیر المومنین کی ولادت خانہ کعبہ میں ایک متواتر چیز ہے. بعد میں انکار کرنے کی بہت ساری کوششیں کی گئی. دیکھیں اب یہاں پر آ جائیں کہ جو انکار ہوا ہے, مولا امیر المومنین جو ہیں وہ اگر عقیدتی درجات میں رکھیں تو تیسرے درجے پہ ہیں. جب خدا کی ٹانگ کو جہنم میں ڈالا جا سکتا ہے اور خدا کی کھال چار میل کی ہو سکتی ہے,
जब खुदा को अमरद कहा जा सकता है यानी बगैर दाढ़ी मूछों के लड़के जैसी शक्ल वाला माजल्ला, घुंघरियाली बालों वाला माजल्ला, माजल्ला मोटी मोटी रानों वाला, जब अशरफुल अंबिया की पहली मौर्रफी यही होगी कि माजल्ला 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 माजल्ला, वो जाहिल थे, वो लिखना पढ़ना नहीं जानते थे। जब बुखारी में डट के कहा जाएगा कि उन्होंने माजल्ला कई दफा खुदकुशी की कोशिश की, बुखारी के हवाले से इस पर खुदकुशी का पूरा हमारा एक लेक्चर है। ये सब आप नौजवानों के लिए लाजम है कि इन चीजों को सुने, क्योंकि हम पर एतराजात होते हैं तो हमें जवाब देने चाहिए। बुखारी के मौजूआत में से है, इस पर भी पूरा हमारा लेक्चर है कि अशरफुल अंबिया पे नस्बत दी गई कि वो बुतों के आगे कुर्बानी करते थे। हमसे तुम बात करते हो तौहीन असहाब की, पहले बेहतर नहीं है तौहीन खुदा की बात हो? बेहतर नहीं है तौहीन रिसालत की बात हो? अशरफुल अंबिया को हिसियान की निस्बत देना तौहीन रिसालत नहीं है? इससे बढ़कर क्या तौहीन रिसालत है? इसी तरीके से मौजूद ध्यान में रखें कि अब मरहला आएगा मौला अमीरुल मोमिनीन का। तो मामलात जो हैं मौला अमीरुल मोमिनीन के बारे में तो ज्यादा खराब कर दिए गए एक एतबार से, लेकिन ये इब्तिदा नहीं है, ये तीसरे दर्जे पे खराब रहा। और अगर शख्सियत खराब करने से गुफ्तगू आ जाए तो मौला अमीरुल मोमिनीन पे हमले हुए हैं। बड़ा सेंसिटिव मौजू डिस्कस कर रहा हूं, मौला अमीरुल मोमिनीन पे हमले हुए हैं, मौला अमीरुल मोमिनीन के फजाइल चुराए गए हैं, मौला अमीरुल मोमिनीन के अलकाब जो हैं स्मगल किए गए हैं, लेकिन याद रखें जितनी शख्सियत अशरफुल अंबिया की खराब की गई है इतनी किसी की नहीं की गई। उस एतबार से अशरफुल अंबिया मजलूम है कि जब किसी की बदकिरदारी को जस्टिफाई करना हुआ तो अशरफुल अंबिया पर निस्बत दे दी, जब किसी को ऊपर लाना हुआ तो अशरफुल अंबिया को नीचे ले आए। ये वाला जुल्म मौला अमीरुल मोमिनीन के साथ नहीं हुआ, याद रखें। लिहाजा अगर आज देखा जाए सियासत्ता में कि ज्यादा शख्सियत किसकी खराब हुई है, मौला अमीरुल मोमिनीन की या अशरफुल अंबिया की, तो एक जुल्म हो रहा है अशरफुल अंबिया पर, एक जुल्म हो रहा है मौला अमीरुल मोमिनीन पर, और एक जानिब जुल्म हो रहा है किस पर? खुदावंद तबारक व तआला की सिफात पर। तो एक जानिब जुल्म हो रहा है कुरान मजीद पर, अब जब हम जिक्र करते हैं हजरत अबू तालिब का, और वो मैं करना चाहिए लेकिन मैं हमेशा तवज्जो दिलाता हूं आप हजरत अबू तालिब के लिए सेंसिटिव हैं आप, होना चाहिए। तो हजरत अबू तालिब पे जुल्म हो गया, हाँ हुआ, बस नहीं, बस नहीं, जब रसूल के मां बाप को काफिर कर दिया और कह दिया और उनके उनको जहन्नम में डाल दिया, तो फिर हमें सोचना चाहिए कि हजरत अबू तालिब तो सेकंड मरहले में। तो यहां पे नजर आएगा कि अब इसके बाद हम बताएं कि आइम्मा अलैहिमुस्सलाम कामयाब हो गए से मुराद क्या है और इमामत के माना क्या है। बिल्कुल चंद लम्हों में बताएं, कामयाब हो गए कि माना यह है कि आज दुनिया में कोई भी उस दुनिया से मुराद यानी मुसलमानों में वो खुदा के जो सिहाय सत्ता में बयान हुआ है जहन्नम में टांग डालने वाला और बगैर दाढ़ी मूछों के और घुंघरियाली बाल वाला, कितने मानते हैं उसको? कितने मानते हैं? मुल्ला मानते हैं, हाँ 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 हाँ, अवाम नहीं मानते।
عوام یوں نہیں مانتی کہ ان تک خالص دین پہنچ گیا ہے. بالآخر کسی نہ کسی طریقے سے, اور خصوصاً اس میں بہت بڑا دخل ہے ہماری عزاداری کا اور علماء کرام کا, کہ جن کے ذریعے سے عوام میں صحیح توحید پہنچ گئی ہے. اب اگر آپ سوچیں کہ ملا اس خدا کو مان رہے ہیں کہ جو سہائے ستہ میں ہے, عوام اس خدا کو مان رہی ہے, یہ معاملہ کیا ہے؟ وہ معرفی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کرا رہے ہیں, کیا ان صفات والے نبی کو آج مسلمانوں میں کوئی ماننے کو تیار ہے؟ آج مسلمانوں میں کوئی تیار ہے ماننے کے لیے کہ جو بخاری میں معرفی کرائی گئی ہے کہ اشرف الانبیاء نے ایک دفعہ نہیں معاذ اللہ کئی دفعہ کوشش کی, اور معاذ اللہ ہر دفعہ جناب جبرائیل آتے تھے کہتے تم اللہ کے نبی ہو, اور وہ بھی ایسے کہ مشرق سے مغرب میں ان کے قدم نظر آتے تھے. یعنی اس کے بعد بھی معذرت معاذ اللہ دوبارہ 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 ایک دو دفعہ نہیں, مرارن لفظ آیا ہے, مرارن بہت دفعہ. اب لوگ کہتے ہیں نہیں بخاری میں روایت ہے اس کی, نا ایسا نہیں ہے, ایک جگہ نہیں ہے. علماء کہتے ہیں اس کے اوپر اجماع ہے, اجماع روات راویوں کا اجماع ہے. کون نبی ماننے کو تیار ہے؟ ویسا والا ہے تیار نہیں. سلمان رشدی نے کتاب لکھی سرن ایک ورسز, آپ جانتے ہیں کس روایت کی بنیاد پہ ہے وہ؟ ہم نے سلمان رشدی کا دفاع نہیں کر رہے, لیکن سلمان رشدی نے جو کتاب لکھی ہے سرن ایک ورسز, آج ہی جا کے سرچ کریں, اس وقت آپ لکھ لیں غرانیق, ایک حدیث ہے حدیث غرانیق, جس کے اوپر ہم نے تیاری کی ہوئی ہے, انشاءاللہ اسے کریں گے. تقریباً 36 کے قریب اس کی اسناد ہیں, اور وہ کیا ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی معاذ اللہ سورہ نجم کی, تو معاذ اللہ شیطان نے اس میں القا کر دیا معاذ اللہ. افرائیتم اللات والعزہ والمنات ثالثت الاخرى تلق الغرانیق الاولا فإن شفاعتهن لترتجا. تلق الغرانیق الاولا جو ہے وہ شیطان نے وحی میں داخل کر دیا معاذ اللہ دشمنان اہل بیت کے مطابق. اور پھر جناب جبرائیل نے جب پوچھا کہ معاذ اللہ یہ ہمارا عقیدہ نہیں, تو انہوں نے سنایا, تو اس نے کہا میں نے تو یہ نہیں کہا تھا, انہوں نے کہا میں نے یہ نہیں کہا تھا, یہ تو شیطان نے کہا. اس کو کہتے ہیں حدیث قرآنیق, اس کی بنیاد پر کتاب لکھی تھی سلمان رشدی نے. اس کو ہماری بات پر آپ یقین نہ کریں, یا آپ لوگوں میں جذبہ ہونا چاہیے سرچ کرنے کا. آپ جا کے لکھیں سلمان رشدی کو, لکھیں سرنک ورسز کو, لکھیں اور پھر جا کے قرآنیق حدیث قرآنیق اس کی بنیاد پر. آج کون ہے کہ جو اس حدیث قرآنی کو مانتا ہو؟ یہ امامت کی وجہ سے. اگر سمجھنا ہو کہ امامت دین کے دفاع کے لیے ہے, آج ہمارے یہاں زور چل رہا ہے امامت کو صرف پولیٹکس اور حکومت بنا دیا جائے, نا امامت کا اصل کام ہے حضرت آدم سے لے کے حضرت خاتم تک جو اسلام آیا ہے نا, وہ ایک اسلام ہے, اس کی حفاظت, اور اس میں اہم ترین چیز ہے توحید, عدل اور نبوت. اور ہم نے مثالیں دے دی کہ آج اس توحید کو لوگ نہیں مانتے کہ جو ان کی کتابوں میں ہے, اس نبوت کو نہیں مانتے جو ان کی کتابوں میں ہے, وہ اس اللہ کو نہیں مانتے کہ جو ظالم ہے, وہ عادل اللہ کو ماننا چاہتے ہیں. اور یہ سب کچھ ہوا اس مولود کعبہ کے ذریعے سے. کہ جب جناب حضرت فاطمہ بنت اسد تشریف لے گئیں تو انہوں نے جو دعا کی ہے وہ یہی کی ہے, انی مؤمنتن بکا, میں تجھ پر ایمان رکھتی ہوں, اللہم انی مؤمنتن بکا. اور پھر یہ کہ اپنے جد حضرت ابراہیم کی شریعت پر عمل کرتی ہوں. یہ تھا پورا سلسلہ. اب بڑے تیزی سے بیان کریں کہ خانہ کعبہ میں صرف ولادت نہیں ہوئی کہ دروازہ کھل گیا یا گزرتے ہوئے اچانک ہو گئی, کیونکہ اب یہ کوشش کی جاتی ہے کہ ثابت بھی کریں تو ایسے کریں کہ جی اتفاقی, نہ دروازہ نہیں
بلکہ دیوار کھلی. اب اگر وہ لوگ کہ جنہوں نے دیکھا نہیں تھا دیوار کو شق ہوتے ہوئے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ اہتمام فرمایا کہ جب تین دن کے بعد مولود کے ساتھ نکلیں تو دروازے سے نہیں نکلیں کیونکہ مجمع جمع تھا, کیونکہ جاتے وقت دیکھنے والے کم لوگ تھے. وہ تو خبر کی صورت میں اڑی بات, اور کچھ نے کہا ہوگا بنی ہاشم کی افواہ. اب جب لوگ جمع ہو گئے تو اصل جلوہ اس وقت نظر آیا کہ جب لوگ جمع ہو گئے تو جناب حضرت فاطمہ بنت اسد سلام اللہ نکلی تو کس عالم میں نکلی؟ دروازے سے نہیں نکلی, وہ دوبارہ دیوار شق ہوئی, اور وہ دوبارہ یوں ہوئی کہ پہلی والی شق کے جیدار کہیں شک میں نہ پڑ جائے, یہ نہ ہو جائے کہ لوگ کہیں کہ چار چھ لوگوں نے یا دس پندرہ لوگوں نے یا بیس پچیس لوگوں نے دیکھا تھا جاتے ہوئے, وہ انہی کے خاندان کے تھے یا انہی کے طرفدار تھے, جب ہم نے نکلتے ہوئے دیکھا تو دروازے سے دیکھا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ اہتمام کیا کہ گئیں بھی دروازے سے نہیں اور نکلی بھی دروازے سے نہیں, بلکہ شق جدار ہوئی کہاں سے؟ خانہ کعبہ کی, تو داخل ہوئی اور پھر دوبارہ شق ہوئی جدار یا دیوار تو وہاں سے باہر تشریف لائیں. اور ایسا مولود کہ شاید جناب حضرت فاطمہ بنت اسد کو شاید بھئی ظاہر ہے کہ وہ تیار تھی اللہ کے امتحان کے لیے, امتحان تو انبیاء سے ہوتے تھے, ان سے بھی ہو سکتا تھا ظاہر کہ امتحان, کہ جس کے بارے میں شاید بعض روایات میں ہے کہ ان کو ایک عجیب سا لگ رہا تھا کہ حضرت حوا بھی ہیں, حضرت آسیہ بھی ہیں, حضرت مریم بھی ہیں, حضرت موسیٰ کی والدہ بھی ہیں یوکابود, اور حضرت سارہ بھی ہیں, بعض جگہ حضرت ہاجرہ بھی کا بھی ذکر ہے, جنت کے کھانے بھی آ رہے ہیں, کیا اس کے بعد بھی امتحان ہو سکتا ہے؟ ہاں ہو سکتا ہے. تو شاید, لیکن اس پر وہ راضی تھی, وہ خوف تھا کس چیز کا؟ اسی پہ گفتگو ختم کریں گے کہ یہ بچہ کہیں نابینا تو نہیں. اب ظاہر ہے اللہ سے امید بھی تھی, دعا بھی کی ہوگی, ممکن ہے روایات میں نہ بھی ہو تو ظاہر ہے دعا کی ہوگی کہ یہ صحیح سالم ہو. دوسری جانب ممکن ہے کہ یہ ذہن میں ہو, اور بالکل اگر ہوگا تو ضروری نہیں کہ روایت میں ہو, ہو سکتا ہے کیونکہ مومنہ تھی, شاید اللہ یہ امتحان لینا چاہتا ہو. تو کہا جائے گا کہ مکمل خوشی جب حضرت فاطمہ بنت اسد کو ملی تو کب ملی؟ کہ جب یہ مولود اشرف الانبیاء کی آغوش میں دے دیا, اور جب انہوں نے آنکھ کھولی تو اشرف الانبیاء کا دیدار فرمایا. اور عجب خداوند تبارک و تعالی نے اہتمام کیا کہ مولا امیر المومنین نے آنکھ کھولی اشرف الانبیاء کی آغوش میں, اور اشرف الانبیاء نے آنکھ بند کی مولا امیر المومنین کی آغوش میں. حضرت ابو طالب نے اشرف الانبیاء کو لے لیا تھا گود اور کفالت فرمائی, اور حضرت ختیجہ اور حضرت اشرف الانبیاء نے لے لیا تھا مولا امیر المومنین کو. تو کہا جائے گا کہ اشرف الانبیاء پل رہے ہیں آغوش حضرت ابو طالب میں اور حضرت فاطمہ بنت اسد میں, بالآخر وہ کفالت کرتی تھی, کھانا پینا سارا اہتمام وہ کرتی تھی. اب یہاں پہ جلوہ نظر آ رہا ہے کہ یہ ہمارے کم ڈسکس کیا جاتا ہے, اشرف الانبیاء نے مولا امیر المومنین کو لے لیا تھا, اور پھر سارے کام اشرف الانبیاء خود انجام دیتے تھے مولا امیر المومنین کو, اور اپنے ساتھ ہی سلاتے تھے اور اپنے ساتھ ہی عبادت کرواتے تھے. بس عبادت بھی جو اشرف الانبیاء کے ساتھ کی, تو چاہے وہ عبادت ہو کہ جو دین ابراہیمی کی تھی,
और चाहे वो इबादत हो कि ऐलान नबूवत के बाद अल्लाह सुभानहु व तआला ने हुक्म दिया, हर तरह की इबादत सबसे पहले अगर किसी ने की तो वो मौला अमीरुल मोमिनीन ने की और हजरत खतीजा ने की। लेकिन यही वो अली कि जिसके फजाइल ला मुतनाही लेकिन मसाइब भी ला मुतनाही। इस वक्त मसाइब का वक्त नहीं, बस इसी पे गुफ्तगू खत्म करूं कि जब तौहीद को समझना हो और जहां जहां जिक्र खुदावन तबारक व ताला हो रहा हो और जो भी घुंघरियाले घने बाल वाले खुदा को ना मान रहा हो तो समझ लीजिएगा कि ये नतीजा है जश्न मौलूद काबा। और ये समझ लीजिएगा ये नतीजा है जिक्र मोहम्मद व आल मोहम्मद का, ये नतीजा है मजालिस इमाम हुसैन का। आज जहां जहां सही तौहीद है ये इमाम हुसैन के जिक्र की वजह से है, जहां जहां, क्योंकि हमारे तबलीगी जमात नहीं थी, ये चीज है ना मेरे, जहां जहां सही मार्फत रसूल अल्लाह है वो इसी जिक्र हुसैन के जरिए से है। तो मौला अमीरुल मोमिनीन की आज विलादत का दिन है, हम हजरत अबू तालिब से, हजरत फातिमा बिनते असद से, जनाब सैयदा से और सबसे बढ़ के रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हजरत खतीजा से क्योंकि उनके फर्जंद की विलादत है, इमाम हसन से, इमाम हुसैन से, बाकी आइम्मा से और खुसूसन इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त करते हैं कि हमें ईदी अता फरमाएं। और वो ईदी इस सूरत में हो कि हमारे दिल में और ज्यादा मोहब्बत खुदा रसूल और आइम्मा अलैहिस्सलाम को अता फरमाएं और ज्यादा मार्फत अता फरमाएं और हमारे और आइम्मा के दरमियान जो गुनाह के पर्दे पड़ गए हैं गुनाह की वजह से, तो हमें ईदी अता फरमाएं और दुआ फरमाएं कि वो गुनाह हमारे माफ हो जाएं और इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम हमसे राजी और खुशनूद हो जाएं। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।